भैया की मैडम इधर देखो मैडम। गुड। मैडम चलो बाहर बैठिए भाई भाई आगे बैठ आगे बैठ आगे बैठ। चलो ऑल फॉरवर्ड। बैक मार। चलो फॉरवर्ड चलाओ चलाओ फॉरवर्ड अगेन। चलो फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। चलाओ भाई बैक मार पप्पू। चलो ऑल फॉरवर्ड खींच के लो यार। बस बैक मार। बस चलो फॉरवर्ड बैक मार। और मार और मार। स्टॉप। इधर कैमरे की भैया थोड़ा आगे बैठो यार और आगे बैठो। यहाँ देखो भैया उतरना पानी में। पैडल को अंदर करो रस्सी पकड़ उतर जाओ जाओ। और कौन उतरो जल्दी उतरो जल्दी उतरो उतरो भाई। कोई नहीं उतर जाओ जाओ जाओ। पप्पू पैडल से पीछे कर। जा भाई जा। यहाँ देख लो भाई। पैडल पीछे रख। जाओ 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 उधर जाओ भाई उधर जाओ। ना कहीं जाएगी। जाओ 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 इसको जाना जाओ भैया जाओ जल्दी जाओ। पप्पू पैडल सब पैडल पीछे रख। ये यहाँ देखो हेलो तीन एक साथ आओ जरूरी बस कंट्रोल। यहाँ देखो मेरे को भी दे रहे ना देखो भाई एक साथ आओ दोनों एक साथ आओ। जा रहे हैं और किसी प्लेन पानी आ गया है। यहाँ देख मजे पूरे आते हैं। चलो जानू तेरा रेट नहीं है भैया खींच लेंगे। अरे जाओ कोई दिक्कत नहीं जाओ आप भी जाओ उतरो। नहीं उतरना है। जाओ जाओ भैया आप प्लेन में नहीं उतरोगे। प्लेन पानी में भी मैडम वो भी नहीं उतरेंगे ना। कोई उतर जाओ कोई दिक्कत नहीं है जाओ। यहाँ देख छोटे हैं वो तो कुछ नहीं है। यहाँ देखो लो चश्मा पकड़ो भैया। चश्मा पकड़ लिया। यहाँ देखो लो भाई। इधर देखो यहाँ देखो भैया। मैडम मैगी पॉइंट रखोगे सीधे मैगी पॉइंट। क्या इससे बढ़िया मैगी नीचे खाना आराम से जाओ या तो वही से पता है। फोटो खींच लेते हैं और तो कुछ नहीं खाने वाने तो नहीं।
यहाँ देखो भाई, यहाँ देखो, मैं खींच लूँगा, इधर देखो, यहाँ देखो भाई, पूरे हो गए। हम नहीं गए नीचे, दुखियारे बेचारे क्या करते हैं भारी पेट के मारे। एक काम करो, ग्रुप में हो जाते, आप किन के साथ हो, आपके दो उतारो दो, आप 4 थे ना। इस तरफ आ जाओ, इस तरफ आ जाओ, इस तरफ बैठ जाओ। हम चले जाए